हेलो गाइस, वेलकम टू क्रिकेट विद तर्क। बहुत दिन बाद वीडियो लेके आया हूँ और आज बहुत ही खास चीज़ को लेके बात करूँगा क्योंकि मैं नॉर्थ ईस्ट का और त्रिपुरा से हूँ एंड प्राइड का बात है। मणिशंकर मुरा सिंह इस जोन से दिलीप ट्रॉफी खेल रहे हैं और आज मैं बहुत ही एक्साइटेड था कि मैं देखना चाहता था कि मुरा सिंह उस लेवल में कितना अच्छा परफॉर्म करेंगे। और सरप्राइजिंगली मैं नहीं बोलूँगा क्योंकि मेरे को एक्सपेक्टेशन था, क्योंकि जिस तरह से उनका ग्रोथ हो रहा है क्रिकेट में, उन्होंने एक बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है। 5 विकेट 182 में बंडल आउट कर दिया है दूसरे टीम को। अब बीसीसीआई को थोड़ा अपना आँख खोलना चाहिए। क्यों आँख खोलना चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल, आप रियान पराग बस आसाम से मतलब पकड़ने से अगर मेन स्ट्रीम क्रिकेट जो फॉलो कर रहा है या जो क्रिकेट को उतना रेगुलरली माइन्यूटली वॉच नहीं करता, उसको लगता है बस नॉर्थ ईस्ट से एक ही प्लेयर खेलता है रियान पराग, आईपीएल में देखा जाता है। और इवन इंडिया ए के स्क्वाड में एक बार मणिशंकर मुरा सिंह का नाम आके फिर से उनका नाम हटा दिया गया था। ऐसा प्लेयर क्यों अभी तक आईपीएल नहीं खेल पाया है? बहुत बड़ा सवाल उठता है। नॉर्थ ईस्ट में कितना फोकस जा रहा है? अगर एक प्लेयर परफॉर्म कर रहा है तो वो क्यों अभी तक इंडिया ए अच्छे से नहीं खेल पा रहा है? उसको उतना मेन स्ट्रीम मीडिया उसके बारे में उतना बात क्यों नहीं कर रहा? बहुत बड़ा सवाल है। और टैलेंट सिर्फ आप उस जगह से क्यों लेते हो? एक लॉबी बन चुका है, हमेशा एक लॉबी से आता है। साउथ का लॉबी है, महाराष्ट्र का अपना लॉबी है, मुंबई ये अच्छे जगह है, मतलब यहाँ से प्लेयर्स आते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे जगह में प्लेयर नहीं निकलते, छोटे शहर से बड़े प्लेयर्स निकलते हैं। अगर बंदे में टैलेंट है तो उसको भी उतना एक्सपोजर मिलना चाहिए। एकदम सही। और मैंने मुरा सिंह के बारे में एक बहुत वीडियो बनाया है। अब ये जो परफॉर्मेंसेस है इनको तो हम लोग को रेट करना चाहिए। अभी मेन स्ट्रीम मीडिया में इसको लेके बात होनी चाहिए। जब तक बात नहीं होगा तब तक कैसे होगा? हम संजू सैमसन को लेके बहुत बात करते हैं। संजू सैमसन को तो मौका मिल रहा है, जितना उन्होंने दिया पहले, बचपन से उनको मौका मिल रहा है, लेकिन अभी तक मणिशंकर मुरा सिंह को वो मिला है जितना उन्होंने मतलब कमाया है। इवन आई ऑल्सो रिमेंबर 2019 में ही वॉज द 3rd हाइस्ट लीडिंग विकेट टेकर, ऐसा कुछ आसपास थे, लीडिंग विकेट टेकर के लिस्ट में थे। ही इज एन ऑलराउंडर, बाहर जाके इंग्लैंड में खेल के आए हैं। हाँ, वो बड़ा काउंटी नहीं खेले लेकिन खेल के आए हैं। तो वैसे प्लेयर्स के बारे में आज विजय शंकर इंडिया के लिए वर्ल्ड कप खेल चुके हैं। वो अच्छे प्लेयर है, बहुत ही पोटेंट प्लेयर है, लेकिन क्यों हमने उनको देखा और उनके फ्लॉज के बारे में भी हमको पता है। तो वैसे ही इस प्लेयर को भी अगर नॉर्थ ईस्ट देख के हम लोग क्यों नहीं कर रहे? ऐसा मैं नहीं बोलना चाहता कि बीसीसीआई नॉर्थ ईस्ट है तो इसको बंद कर रहा है, तो ऐसा तो कुछ नहीं है। लेकिन हमेशा से फ्रॉम द डे ऑफ इंडिपेंडेंस अगर क्रिकेट के मामले में देखें, नॉर्थ ईस्ट को बहुत ही नीचे देखा गया है। और आप नॉर्मली स्टेट के कल्चर को देख लीजिए। त्रिपुरा एक ऐसा स्टेट है, वहाँ पे क्रिकेट इज समथिंग जो बहुत ज़्यादा वर्शिप किया जाता है। इतना डिटर्मिनेशन के साथ लोग क्रिकेट को फॉलो करते हैं त्रिपुरा में, वो मुझे पता है और वो कल्चर उधर है। और अभी जो नया डेवलपमेंट्स, रिसेंट डेवलपमेंट्स है, जैसे क्रिकेट कंसल्टेंट के हिसाब से अभी लैंस क्लूजनर वहाँ है, वहाँ अभी गए हैं। ये बहुत ही बड़ी बात है, इतना छोटा सा जगह पे लैंस क्लूजनर, ही वाज अ किंग व्हेन ही यूज्ड टू प्ले। इट्स लाइक अभी ऐसा अगर वो स्टेट भी चाहता है कि वो लोग का डेवलपमेंट हो, इवन जो मैं बोला इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम भी बन रहा है, तो आपको भी नजर देना पड़ेगा अगर वहां पे ज्यादा टैलेंट होता है कि नहीं। इवन आई ऑल्सो वांट टू सी द फ्रेंचाइज, द मुंबई टीम्स लाइक मुंबई इंडियंस फ्रेंचाइजेस, टीम्स लाइक चेन्नई सुपर किंग्स, बिग टीम्स, इवन पंजाब किंग्स, एनी टीम जाए, देखे, कैंप लगाए, निकालिए प्लेयर, 10 लाख पे खरीदिए, फिर देखिए क्या जाता है। बुमराह कैसे बना, हार्दिक पांड्या कैसे बना, इवन कृणाल पांड्या कैसे बने। आज वहां पे जाके इन्वेस्ट हुआ तब जाके बने। वही चीज है, बस देखते हैं क्या होता है। एंड आई एम हैप्पी फॉर मणिशंकर मुरा सिंह। और आगे देखते हैं इसका क्या डेवलपमेंट होता है, बीसीसीआई कितना नजर देती है और उनका कितना प्रमोशन किया जाता है और नेशनल टीम तक का प्रोसेस में वो आ पाते हैं कि नहीं। परफॉर्मेंस उनके हाथ में है, लेकिन उनका परफॉर्मेंस को सही क्रेडिट देना बीसीसीआई का काम है और इसको पहुंचाने के लिए मेन स्ट्रीम मीडिया बहुत अच्छे से उनको काम करना चाहिए। सो इफ यू आर लाइकिंग माई कॉन्टेंट, डू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड हिट द बेल आइकन। थैंक यू।